हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्टार इलेक्ट्रॉनिक की ओर से आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं यामाहा का नेचुरल साउंड स्टीरियो एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर है A07। ब्लैक कलर में ये बहुत अच्छा पीस है और परफेक्ट इसकी आवाज़ है, फुल वर्किंग है और इसके सब फंक्शन, बेस, ट्रेबल, बैलेंस सब कुछ फाइन है एकदम। ट्रांजिस्टर में ये सेट बना हुआ है। आइए आपको चलाकर दिखाते हैं। 4 चैनल में ये सेट है, आप इसमें 4 स्पीकर्स चला सकते हैं। आइए चलाकर दिखाते हैं, कुछ फंक्शन समझाते हैं। ये पावर हम यहाँ से ऑन करेंगे। ये हमने ट्यूनर ऑप्शन पे लगाया हुआ है। CD ट्यूनर, वीडियो, टेप मॉनिटर, फोनो, आप कुछ भी इसमें चला सकते हैं। हमको भी तुम कुछ कायल कर, क्या लुत्फ है इस बदमस्ती का। निनी दानी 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 पदम पदम रे। आइए बेस ट्रेबल वगैरह के फंक्शन बताते हैं। बैलेंस, सेंटर, ये इसका लोडनेस है, लोडनेस वॉल्यूम है। ये ट्रेबल है। ये बेस, आइए इसके स्पीकर्स पॉइंट बताते हैं। ये A स्पीकर है, ये B स्पीकर है। हमने ये A पे लगाया हुआ था। ये A से ये ऑफ करेंगे तो B स्पीकर चल जाएंगे। दोनों दबाएंगे तो आप 4 स्पीकर्स इसमें चला सकते हैं। और ये सिलेक्टर पॉइंट आपको समझाते हैं। ये CD पॉइंट है, ट्यूनर पे हमने चलाया हुआ था। ये ट्यूनर है, ये फोनो है, आप टर्न टेबल इससे चला सकते हैं। और ये वीडियो ऑक्स और टेप मॉनिटर भी है इसमें, रिकॉर्डिंग और प्ले के लिए। आइए इसकी बैक साइड दिखाते हैं। ये इसकी बैक साइड है, देखिए आप। यामाहा मॉडल नंबर A07, 110, 120, 220, 240 वोल्ट AC है। ये इंडिया में तो 240 या 220 ही चलता है। और दोस्तों इसके 120 वाट हैं। ये 120 वाट का एम्पलीफायर है और ये मेड इन जापान है। आइए सिलेक्टर्स पॉइंट बताते हैं। ये हमने ये ट्यूनर पॉइंट्स में इसको लगाया हुआ था, ये देखिए। और CD आप यहाँ लगा सकते हैं, फोनो, टर्न टेबल आप यहाँ लगा सकते हैं। ये वीडियो ऑक्स के लिए और ये टेप आउटपुट और इनपुट के लिए। और इसमें ये पावर स्विच कोड भी दे दिए हुए हैं, जो अपना कोई इसके ऊपर कोई भी आप सिस्टम चला कर इसमें पावर कोड इनकी यहाँ पर लगा सकते हैं। केवल एक ही मेन लीड आपको पावर सप्लाई में लगानी होगी। और बाकी इसकी कीमत बता देते हैं। किसी भाई ने परचेज़ करना हो, लेना हो, तो हम इसको देते हैं केवल 6,000 रुपये। हमसे मिल सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।